बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल जेरेनल हेल्पर पे। अगर आप कोई मेरे चैनल के अबाउट सजेशन देना चाहते हो इन फ्यूचर में कौन से टॉपिक पे वीडियो कवर करूं तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपकी कमेंट ज़रूर पढ़ूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के फैक्ट नंबर 10। क्या आपको पता जब भी आप कोई चीज़ लेते हो ना तो आपको बहुत खुशी होती है, बहुत खुश रहते हो, मतलब बहुत दिनों तक। तो क्या आपको पता जो आपकी खुशी है ना वो 9 या 10 दिन तक की रहती है, उसके बाद आपकी खुशी कम होनी शुरू हो जाती है। मतलब अगर आप कोई भी कार लेते हो तो आप 9-10 दिन तक आपको इतना खुशी महसूस होगी भाई पूछो मत, पर 9-10 दिन के बाद वो खुशी धीरे धीरे कम होती जाएगी। मतलब वो जैसे जैसे उसका लगाव कम होता जाएगा जो उस चीज़ का, आपकी खुशी कम होती जाएगी। फैक्ट नंबर 9। जो फैक्ट नंबर 9 है ना वो फैक्ट कम और सवाल ज़्यादा है। क्या आपको पता है दुनिया की सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है आपके लिए? आप सोचिए, गैस कीजिए। अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, जो दुनिया की सबसे ज़रूरी चीज़ है ना आपके लिए वो है आपका स्वास्थ्य, मतलब हेल्थ। अगर आपकी हेल्थ ही नहीं ठीक रहेगी तो आपके लिए कुछ भी मायने नहीं रखेगा, आप मर जाओगे, कुछ भी नहीं मायने। फैक्ट नंबर 8। क्या आपको पता जब आपका हाथ काफ़ी टाइम तक पानी में रहता है तो आपकी उंगली में रिंकल से पड़ जाते हैं, मतलब वो नरम सी हो जाता है आपके हाथ में रिंकल। आपने देखा होगा, आप भी जब धान की खेती करते हो तो आपका हाथ पानी में रहेगा तो आपके रिंकल पड़ जाते हैं। मतलब कोई भी पानी का काम करते हो, कपड़े धोते हो तो हाथ में आपके रिंकल से पड़ जाते हैं उंगलियों में, देखना आप चेक करना। पर क्या आपको पता है ये रिंकल क्यों पड़ते हैं? क्योंकि वो रिंकल इस वजह से पड़ते हैं क्योंकि आपकी हाथ की ना ग्रिप है ना गीली, मतलब वेट स्लिपरी चीज़ों पर ग्रिप ज़्यादा बने आपके हाथ की, मतलब स्लिपरी। मतलब आपको तो पता ही है पानी में कोई भी चीज़ रहेगी तो वो स्लिप करेगी, मतलब स्लिपरी होगी, गिल्ली होगी, तो उसको पकड़ बनाने के लिए वो अपने हाथ के ऊपर रिंकल्स बन जाती हैं उंगली पर। फैक्ट नंबर 7। आपको तो पता ही है आपको तो गर्मी लगती है क्योंकि सूरज की वजह से आपको गर्मियों के मौसम में बहुत गर्मी लगती है। पर क्या आपको पता है जो मून है, चाँद है, उस पर मतलब दिन में 127 डिग्री तक टेम्परेचर मतलब तापमान पहुंच जाता है, 127 डिग्री, और रात में करीब 0 से लेकर -183 डिग्री तक सेल्सियस तक तापमान पहुंच जाता है चाँद का, यानी मून का। फैक्ट नंबर 6। क्या आपको पता है दुनिया का सबसे सुरक्षित शहर कौन सा है? मतलब जहाँ पर लोगों को सुरक्षित पूरी है, मतलब कोई भी उन पर अपराध नहीं किया जाता है। पर क्या आपको पता है कौन सा शहर है जो सबसे सुरक्षित है? अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, 2019 की रिपोर्ट के अनुसार जो टोक्यो जापान का टोक्यो शहर है वो दुनिया का सबसे सुरक्षित शहर माना गया है। और हमारा जो मुंबई है वो 45वें नंबर पर आया है और दिल्ली को 52वें नंबर पे है सुरक्षा के मामले में। फैक्ट नंबर 5। आपको तो पता ही है आजकल सड़कों पर कई दुर्घटना होती है, बहुत हादसे होते हैं। पर क्या आपको पता है सबसे पहले दुनिया का सड़क हादसा कब हुई थी, जो कार एक्सीडेंट थी? अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, दुनिया की सबसे पहली सड़क हादसा 1891 मतलब 1891 में हुआ था, अमेरिका के ओहियो शहर में हुआ था कार एक्सीडेंट, जो सबसे पहले कार एक्सीडेंट हुआ था। फैक्ट नंबर 4। क्या आपको पता है आज तक जितने भी जीनियस बंदे थे ना उनकी किसी की भी हैंड राइटिंग अच्छी नहीं थी, क्योंकि उनका ब्रेन इतना फास्ट काम करता था जिस वजह से उसने लिखने में इतने तेज लिखना पड़ता था, जिस वजह से वो अपनी हैंड राइटिंग पर ध्यान नहीं देते, क्योंकि उनका ब्रेन बहुत फास्ट काम करता था, उसी वजह से उन्हें तेज लिखना पड़ता है। अगर आप भी क्या पता आप भी तब जीनियस हो, आपकी हैंड राइटिंग गंदी हो तो क्या पता आप भी जीनियस हो सकते हैं, क्योंकि आपको भी तेज लिखना पड़ता हो। फैक्ट नंबर 3। क्या आपको पता जो सावित्रीबाई फुले थी ना भारत की सबसे पहली महिला टीचर होने के साथ साथ उन्होंने सबसे पहले लड़कियों के लिए स्कूल खोला था, उन्होंने सबसे पहले लड़कियों के लिए स्कूल भी खोला था और भारत की पहली महिला टीचर थी। फैक्ट नंबर 2। आपने तो परमाणु के बारे में तो सुना होगा, परमाणु बम से ये हो जाता है, इतना बड़ा धमाका हो जाता है, दुनिया ख़त्म हो जाती है। पर क्या आपको पता है जब दुनिया का सबसे पहले परमाणु बम बनाया गया था उसका क्या नाम रखा था? अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, जो दुनिया का सबसे पहले परमाणु बम बनाया गया था उसका नाम था लिटिल बॉय, और दूसरे परमाणु बम का नाम था फैट मैन। फैक्ट नंबर 1। आपको तो पता है दुनिया के जितने भी पंछी हैं वो पंखों से ही पहचाने जाते हैं, क्योंकि वो पंख होते हैं इसी वजह से वो पहचाने जाते हैं, भी वर्ड है, भी उड़ता है। पर क्या आपको पता है दुनिया का ऐसा पंछी भी है जिसके पंख ही नहीं होते? अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, दुनिया का एक ऐसा पंछी है जिसका नाम है कीवी। कीवी नाम का पंछी है, उसके कोई पंख नहीं होता, ना कोई पर मतलब पंख होते ही नहीं, वो ऐसे ही होते, ना उड़ भी नहीं सकता। अगर मेरे बताए हुए फैक्ट अच्छे लगते हो तो वीडियो को लाइक भी करना और कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसी लगती है, और सब्सक्राइब जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना वीडियो।